الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق ہم سب کا تنہا مالک اور اس کائنات کی تمام مخلوقات کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی حمد و ثنا ہر طرح کی تعریف ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے بھیجا ہے بندگی کا حکم دیا بندگی کا سلیقہ سکھلایا بندگی کی کرنے کی توفیق سے نوازا اور بندگی کے انعامات اور اکرام کا وعدہ فرمایا ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین کو سمجھانے اپنے دین کو پہنچانے اس پر عمل کر کے عملی نمونہ بن کر دکھلانے اور دنیا والوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہدایت کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی کا جو پیغام پہنچانا تھا اس پیغام کو پہنچانے کے لیے دنیا کے اندر مبعوث فرمایا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق بے انتہا محنت بے مثال قربانی
और हर किस्म की मशक्क़तों का सामना करने के बाद हम और आपके सामने इस दीन को बड़ी वजाहत के साथ पहुंचा दिया है। हाज़रीने गिरामी, हमारा दीन, दीन इस्लाम हमें इबादतों में भी मुकम्मल होने की तरगीब दिलाता है और हमें अपने मुआमलात भी सुधारने संवारने की का हुक्म हम और आपको देता है। इस्लाम हम और आपको ये बतलाता है कि अच्छा इंसान, अच्छा मुसलमान वही है जो अपने मुआमलात अपने रब के साथ भी सही रखता है और रब के साथ साथ दुनिया के सभी लोगों के साथ भी अपने मुआमलात को सुधारने की फिक्र में अपनी सुबह शाम को गुजारता है। इस्लामी शरीयत हम और आपको बताती है कि ये ज़िंदगी जो हमारी और आपकी है, दरअसल इसी मकसद को पाने की कोशिश में गुजरने वाली ज़िंदगी है। हम और आपको अपने मामलात अपने रब के साथ भी दुरुस्त करने हैं और हम और आपको अपने मामलात सारे इंसानों के साथ भी दुरुस्त करने की कोशिश करनी, यही कोशिश है, यही मेहनत है, इसी के पीछे हम और आपको मेहनत करना, यही हमारी और आपकी ज़िंदगी का असल मकसद है। इस्लाम हम और आपको इससे आगे बढ़कर ये बताता है कि अगर हमारा अपने रब से ताल्लुक अच्छा हो, सच्चा हो, वाकई मानों में हमारा और आपका रिश्ता अल्लाह तबारक व तआला से गहरा हो, मजबूत हो, हम अल्लाह ताला से जो ताल्लुक इबादतों के जरिए जोड़ रहे हैं ये इबादतें वाकई मानों में अगर मिसाली इबादतें हो, तो फिर इन इबादतों का असर हमारे मुआमलात में भी नजर आने चाहिए। एक अच्छा नमाजी जो नमाज का पाबंद भी है और नमाज सलीके से सही ढंग से सुन्नत के मुताबिक पढ़ता है, उसकी इस नमाज का असर उसके रोज़मर्रा के मामूलात पर ज़रूर पड़ना चाहिए। एक आदमी जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ अपने मुआमलात को दुरुस्त रखता है, उन मुआमलात की दुरुस्तगी का असर उसके अपने लेन देन, उसकी तिजारत, उसका कारोबार, लोगों के साथ उठना बैठना, चलना फिरना, इसके अपने मुआमलात में इन इबादतों का असर ज़रूर नज़र आना चाहिए। वजह क्या है? वजह यह है कि हम चाहें बंदगी के वो मामलात जो अल्लाह ताला और हमारे दरमियान, यानी हम अल्लाह के लिए सिर्फ करते हैं, और चाहे वो मामलात जो हम बंदों के साथ करते हैं, हर दो जगह हम अल्लाह ताला के बंदे हैं, दोनों जगह पर हम अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी कर रहे हैं, और अगर हमने अपने मामलात को भी अपनी बंदगी के दायरे का मामला समझा है, तो जिस तरह इबादतों में हम मुकम्मल होने की कोशिश करते हैं, वैसे ही हमारे मुआमलात भी हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। इसलिए कि जिस रब, जिस माबूद का ख्याल रखकर जिसकी बंदगी हम वहां करते हैं, उसी रब की बंदगी को हम अपने रोज़मर्रा के मुआमलात और मामूलात में तलाश किया करते हैं। हाज़रीने गिरामी, आज के इस खुतबे जुमा में मुझे दरअसल आप हजरात के सामने, ख्वातीन के सामने, एक बड़ी ही अहम बात जो कुरान और सुन्नत के अंदर हम और आपको सिखाई गई, पढ़ाई गई, और जिसका हमारे और आपके मुआमलात पे बड़ा गहरा असर है, उसका बड़ा अच्छा असर मेरे और आपके मुआमलात पे है, हो सकता है, ऐसी एक तालीम आज आपके सामने मैं याद दिलाना चाहता हूं। इस्लाम हमें यह सिखाता है कि हमारे मुआमलात को दुरुस्त करने के लिए, अल्लाह ताला की बंदगी की राह पर मुआमलात में भी लगे रहने के लिए, हमारे और आपके रोज़मर्रा के जो भी मसाइल हैं, उन मसाइल में अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी की राह से लगे रहने के लिए बहुत सारी तालीमात की पाबंदी करनी है, और उनमें से एक तालीम बड़ी अहम ये भी है कि हम और आपको चाहे हम कहीं पहुंच जाएं, अपने माजी को नहीं भूलना चाहिए। हमें अपने पास्ट को, अपने माजी को, अपनी जिंदगी के पिछले हिस्से को हमेशा अपनी नजरों के सामने रखना चाहिए, और जब हम इन मामलात को अपने जहन व दिमाग में ताजा रखकर सामने वालों के साथ मामला करेंगे, तो फिर हमारे और आपके मामलात में वो बंदगी के तकाजे भी पूरे होंगे और हमारे और आपके मामलात भी हमारे और आपके काबू में रहेंगे। वो कैसे? मैं आपके सामने कुरान मजीद की एक आयत और एक वाकये की रोशनी में इस बात को वाज़ेह करता हूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत करके आए तो कुफार और मुशरिकीन के साथ बड़ी बड़ी जंगें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ी, लेकिन इसके साथ छोटे छोटे सराया यानी छोटी छोटी टुकड़ियां अल्लाह के नबी
फौजी मुहिमात के लिए भेजा करते थे। चंद सहाबा की टुकड़ी, कभी 8-10 सहाबा, कभी 25-50 सहाबा की छोटी छोटी टुकड़ियां भेजा करते थे ताकि वो अरब के फैले हुए छोटे छोटे कबाइल तक इस्लाम का पैगाम पहुंचाएं, और अगर वो कबूल ना करें तो फिर उनके साथ लड़ाई का मामला हो, जैसे जजीरतुल अरब के सिलसिले में इस्लाम का ज़ाबिता और कानून था। ऐसी ही एक मुहिम का मामला है कि सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह तआला मजमईन जा रहे थे तो एक चरवाहा अपनी बकरियां लेकर सहाबा के करीब से गुजरा। ये जो छोटा सा लश्कर, छोटी सी जमात, उसके करीब से गुजरा और उस चरवाहे ने इन सहाबा को देखकर, मुसलमान हैं ये देखकर, उसने अस्सलामु अलैकुम कहा। अस्सलामु अलैकुम कहने का मतलब ये था कि वो भी मुसलमान है, ये भी मुसलमान है, वो अपनी पहचान करवा रहा, अस्सलामु अलैकुम सलाम कर रहा है। सहाबा के इकराम में से बाज ने यह कहा कि यह आदमी, हम दुश्मन के इलाके में हैं, यह आदमी दुश्मन कबीले ही का है, यह मुसलमान नहीं है, यह मुसलमान नहीं है, इसने सिर्फ इस डर से कि कहीं हम इसकी बकरियां ना ले लें, कहीं हम इसको कत्ल ना कर दें, अपनी जान बचाने, अपने माल को बचाने की खातिर इसने हमें सलाम किया है, वरना यह मुसलमान नहीं है। यह कहा और एक सहाबी ने उस आदमी को कत्ल कर दिया, उस चरवाहे को कत्ल कर दिया। सहाबा इकराम अपनी मुहिम से फारिग हुए, फारिग होकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए। जब सहाबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में पहुंचे, कुरान मजीद की यह आयत करीमा नाजिल हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनु, ऐ ईमान वालो, इदा दरबतुम फी सबीलिल्लाह, जब अल्लाह की राह में जिहाद के लिए सफर किया करो, निकला करो, फतबैनु, तो अपने मुआमलात में तहकीक करने का मिजाज पैदा करो, तबैनु तहकीक कर लिया करो। वला तकूलू लिमन अल्का इलैकुमुस्सलाम लस्त मुमिना, और जो आदमी तुम्हें सलाम कहे तो उसे के बारे में यह ना कहो कि तुम मोमिन नहीं है, तुम ये ना कहो कि तुम मोमिन नहीं हो, यह बात मत कहो। वला तकूलू लिमन अल्का इलैकुमुस्सलाम लस्त मुमिना, तुम मुसलमान नहीं, तुम मोमिन नहीं, ये मत कहो। तब तगून अरद अल हयात दुनिया, क्या तुम्हारी नजर उसके माले गनीमत जो उसके पास था, उस माल पे तुम्हारी नजर थी, दुनिया का साजो सामान तुम चाह रहे थे। फइंदल्लाहि मगानिमु कसीरा, अल्लाह ताला के पास तो गनीमत का बहुत सारा माल अल्लाह ताला के पास। और उसके बाद अल्लाह ने एक बात कही, कदालिक कुंतुम मिन कब्ल, अल्लाह के बंदो तुम ये भी याद रखो कि आज वो चरवाहा जिस पोजिशन में है, जिस मुकाम पर है, तुम भी कभी उसी के मुकाम पे थे, तुम्हारी भी वही हैसियत थी। कदालिक कुंतुम मिन कब्ल फमन्नल्लाहु अलैकुम, आज अगर यहां तक पहुंचे हो, हिदायत याफ्ता हो, ताकतवर हो, इतना इख्तियार रखते हो कि किसी की जिंदगी के बारे में फैसला ले रहे हो, फमन्नल्लाहु अलैकुम, ये अल्लाह का एहसान हुआ कि तुम यहां तक पहुंचे हो, इसलिए फतबयनु, फिर से हुक्म दिया कि मामले की तहकीक कर लिया करो। इन्नल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा, जो कुछ तुम करते हो अल्लाह तबारक व तआला उसकी खबर रखने वाला है। हाजिन गिरामी, इस आयत और इस किस्से का मफहूम बिल इख्तिसार ये था कि ये जो आदमी चरवाहा आया था उसने अस्सलामु अलैकुम कहा और उसका मकसद यही था कि वो अपने आप को मुसलमान बतला रहा है। इस्लाम आपको ये हुक्म देता है कि अगर कोई आदमी आगे बढ़कर अपने इस्लाम का इजहार करे, उसके इस्लाम को कबूल कर लो, उसके इस्लाम को कबूल कर लो, मान लो कि वह मुसलमान है, जब तक उसके बरखिलाफ कोई बात नहीं हो जाती, जब तक उसके बरअक्स कोई बात नजर नहीं आती। एक आदमी आगे बढ़कर अपने इस्लाम का इजहार कर रहा है, उसे तुम कबूल कर लो, बाकी उसकी नीयत क्या है, उसके दिल में क्या है, वो सच्चा है झूठा है, वो उसके और उसके रब के दरमियान होगा। जाहिर में जब तक वो अपने आप को मुसलमान जाहिर कर रहा है, जब तक वो इस्लाम के बरखिलाफ किसी बात का इजहार ना करे, उसे मुसलमान ही शुमार करके चलो। एक अदब तो इस्लाम ने ये सिखाया, और उसके बाद इस्लाम ने जो बात बताई कुरान की इस आयत में, अल्लाह ने जो बात बयान फरमाई वो ये कि तुम्हें ये बात याद रखनी चाहिए कि तुम भी पहले काफिर ही थे, अल्लाह ताला ने हिदायत दी तो आज तुम मुसलमान हो। और तुम्हें यह भी याद रखना चाहिए, हिजरत करने से पहले मक्का में तुम्हारी यही हालत थी कि काफिरों के दरमियान। हुआ क्या था असल में, सहाबा ने यह सोचा था कि यह पूरा इलाका काफिरों वाला है, तो यहां कोई मुसलमान कहां हो सकता है। अल्लाह ताला ने याद दिलाया, जिस तरह मक्के में तुम
काफिरों के दरमियान इक्का दुक्का मुसलमान की हैसियत से, कमजोर मुसलमान की हैसियत से बाज अपने ईमान को छुपाए हुए और बाज अपने इस्लाम को जाहिर करके तकलीफों को झेलते हुए बाज अपने आप को हिजरत के लिए मवाके मयसर न होने की वजह से जिस तरह काफिरों के दरमियान तुम जिंदगी गुजार रहे थे ना, कदालिक कुन तुम मिन कबल, पहले तुम भी ऐसे ही काफिरों के दरमियान रहते थे ना, आज क्या वो एक मुसलमान होकर काफिरों के दरमियान जिंदगी नहीं गुजार रहा हो सकता? तुमने सिर्फ इसलिए कि वो काफिरों के इलाके में तुम्हें मिला है उसके इस्लाम को तुमने कबूल नहीं किया। अल्लाह ने कहा तुम भी पहले वैसे ही थे, कम से कम इस बात को तुम याद रखा करो। अल्लाह ताला ने ये बात उनको याद दिलाई, उनको सिखलाई। हाजिरीन गिरामी, इस आयत से जो सबक मिलता है वो हमारी और आपकी ईमानी जिंदगी के लिए, हमारी और आपकी अमली जिंदगी के लिए इंतहाई अहम और गैर मामूली सबक है। वो सबक क्या है? देखिए, हम में से बहुत सारे लोग पहले बेदीन रहे होंगे, बेदीन रहे होंगे, अल्लाह ताला की तौफीक से दीनदारी नसीब हुई होगी। पहले शिर्क में मुब्तला रहे होंगे, अल्लाह की तौफीक से तौहीद की दौलत नसीब हुई होगी। पहले बिदातों में मुब्तला रहे होंगे, अल्लाह ने बिदातों से निकाल कर सुन्नत के रास्ते पे हम और आपको चलाया है। हम और आप हो सकता है गुनहगारों वाली जिंदगी जी रहे होंगे, बड़े बड़े गुनाह हमारी जिंदगी में थे, अल्लाह ने तौफीक दी तो हमने गुनाहों से तौबा की है और आज गुनाहों से कम या गुनाहों से पाक जिंदगी हम जी रहे हैं। हो सकता है हम में से बहुत सारे नमाजों के पहले पाबंद नहीं रहे होंगे, अल्लाह ताला ने तौफीक दी तो हम नमाजों के पाबंद हो रहे हैं और इससे आगे बढ़कर मुआमलात की दुनिया में इस्लामी शरीयत एक बात ये भी मुझको और आपको सिखलाती बतलाती है कि देखो कि तुम्हें से बहुत सारे पहले आप किसी और के मातहत रहे होंगे, आज अल्लाह ताला ने आपको सरपरस्त बना दिया है। हो सकता है आप में से बहुत सारे पहले फकीर और मिस्कीन रहे होंगे, माल नहीं रहा होगा, आज अल्लाह ताला ने आपको दौलत अता फरमाई है। हो सकता है आप में से बहुत सारे पहले किसी और की मातहती में जिंदगी गुजारते थे, आज आप कहीं जिम्मेदार बना दिए गए होंगे। आप अपने माजी को याद रखें और लोगों के साथ जब मुआमला करें ना तो आप ये याद रखकर मुआमला करें कि पहले हम भी ऐसे ही कहीं थे, अल्लाह ताला ने हम और आपको तौफीक दी तो आज हम दीनदार हुए, आज हम जो है अच्छे हुए हैं। लोगों के साथ मुआमला करते हुए इन बातों को, इन उसूलों को तुम्हें याद रखना चाहिए। मेरे भाइयों, अगर हम और आप ये समझते हैं कि हम पहले से खुशहाल थे, पहले से हम मालदार थे, हम नहीं तो हमारे आबाओ अजदाद तो रहे होंगे। जाहिल थे, आज आप पढ़े लिखे हैं, पहले आप दीन नहीं जानते थे, आज दीन बहुत कुछ जानते हैं, आप आलिम हो गए या इल्म वाले हो गए, आलिम नहीं भी हो तो दीन की बहुत सारी मालूमात वाले हो गए। आपको अल्लाह ने जो भी दिया है, इस नेमत को पहचानने का एक बड़ा अहम रास्ता यह है कि हम और आप अपने माजी को ना भूला करें। हम कौन थे, हमारी हैसियत क्या थी? आज आपके मेरे दरवाजे पर अगर कोई मिस्कीन जरूरतमंद आता है, हमें यह भी सोचना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हम माजी में ऐसी ही किसी हालत से दो चार। रिश्तेदारों में, मुतालिकीन में कोई मुस्तहिक है, कोई जरूरतमंद है, कोई हाजतमंद है, हमें यह सोचना चाहिए कि हमारे भी दिन गुजरे होंगे जब हम ऐसी परेशानी में थे। आज हमारा और आपका कोई आदमी बेरारवी का शिकार है, आपसे यह नहीं कहा जा रहा है कि गलत को गलत ना कहें, आप गलत को गलत कहें, शिर्क शिर्क है, बिदात बिदात है, गुना गुना है, अल्लाह की नाफरमानी नाफरमानी है और उस बुराई पे रोकना आपकी जिम्मेदारी है। लेकिन इस बुराई से रोकने, उसकी इसलाह करने में आदमी को आज की अपनी इस्तिकामत, आज की अपनी दीनदारी के गुरूर में मुब्तला होने के बजाय अपने माजी की गलतियों को याद रखते हुए सामने वाले के साथ सुलूक करना चाहिए। आज आप देखें कितने हमारे ऐसे भाई हैं जो आज अल्लाह के फजल व करम से तौहीद की दौलत से माला माल हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि जिनके साथ वो मामला कर रहे हैं किसी जमाने में वो भी उसी मुकाम पर थे। आज उनके लिए बड़े बड़े फतवे, बड़े बड़े कलिमात, बड़े बड़े जुमले, कितने ऐसे मामला हमारे समाज में दिखते हैं, ऐसा लगता है कि हम भूल चुके हैं कि कभी हम भी वैसे ही थे। अल्लाह ने कहा कदालिक कुंतुम मिन कब्ल, तुम भी पहले ऐसे ही थे ना। फमन्नल्लाहु अलैकुम, ये अल्लाह ताला का एहसान हुआ कि तुम्हें हिदायत मिल गई है। मेरे भाइयों, यहां दो बड़ी अहम बातें आपको याद रखनी पड़ेगी। एक तो ये कि आज अगर हमारे पास कुछ ऐसा है जो आज से पहले नहीं था, चाहे माल हो, जाहिरी दुनिया की चीजें हो
या मानवी तौर पर ईमान की दौलत हो, अमल की तौफीक हो, दीनदारी हो, इल्म हो, अल्लाह ताला की तरफ से दीन की सही समझ हो, जो भी अल्लाह ताला ने दिया है, सबसे पहले यह मानना चाहिए ये अल्लाह ताला की देन है जो मुझे मिल गई उसे नहीं मिल सकी, मुझे मिल गई उसे नहीं मिली, हिदायत मुझे मिल गई उसके नहीं मिली। ये एहसास आपके अंदर सबसे पहले यह जज्बा पैदा करेगा कि आप कभी अपने आप पे इतराएंगे नहीं, अपनी नेकी के गुरूर में, अपनी अच्छाई के गुरूर में कभी मुब्तला नहीं होंगे। आपका लबो लहजा कभी अपनी बड़ाई और बरतरी का लबो लहजा नहीं होगा। आप कभी अपने आप को ही सब कुछ समझने वाले नहीं बनेंगे। आपके अंदर सबसे पहले तो ये आजिजी पैदा करेगा कि आप ये याद रखेंगे कि ये रब का एहसान है आज जो कुछ मैं हूं, आज जो कुछ मैं हूं ये मेरे रब का एहसान है, वरना मैं क्या, मेरी हैसियत क्या। कल मैं जहां था आज उससे ज्यादा बुरा भी हो सकता था, कल मैं जितना भटका हुआ था आज उससे ज्यादा भटका हुआ हो सकता था, कल मैं दुनिया का जितना परेशान हाल था, फकीर था, मिस्कीन था, मसाइल से दो चार था, आज उससे ज्यादा हो सकता हूं, इसमें मेरी क्या हैसियत है। मैं तो बहरहाल एक अल्लाह का बंदा हूं। ये आपकी माजी की याद आपके अंदर बंदगी का ये जज्बा, ये एहसास आपके अंदर पैदा करेगी। देखें कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने काफिरों के मिजाज को, काफिरों की जो सोच है, काफिरों का जो अंदाज है मामलात को देखने का, उनका अपना जो नजरिया है, उनकी अपनी जो उनका तर्ज फिक्र है, उसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की एक आयत में कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह ताला ने बयान किया। सूरह फुस्सिलत में अल्लाह ने फरमाया वलैन अदखनाहु रहमतम मिन्ना मिन बादि दर्रा मसत, अगर हम इनमें से किसी को मुश्किल में मुब्तला होने के बाद हमारी अपनी तरफ से रहमत अता करके नवाजते हैं, रहमत का मजा चखाते हैं, तो वो क्या कहता है, लयकूलन हादा ली, कहता है ये तो मेरा हक बनता ही था, मैं तो इसके लायक था कि मुझे जो है ये सब कुछ मिले दुनिया में। वो ये नहीं कहता कि ये अल्लाह ताला का एहसान है, मैं तो गया गुजरा था, तकलीफों से मेरे रब ने निकाला है, मुश्किलात से अल्लाह ने निकाला है। आदमी उसका क्रेडिट, उसका एतराफ करने के बजाय, क्रेडिट अल्लाह को देने के बजाय, एतराफ अल्लाह का करने के बजाय, आदमी समझता है कि मैं हूं, मेरी काबिलियत है, आज जो कुछ मैं हूं मेरी अपनी तदबीर के जोर पे हूं, मेरे अपने ताल्लुकात की बुनियाद पर हूं, मेरे अपने फैसले इतने अच्छे थे कि मेरे अपने हालात मैंने बदल लिए। ये कुफरान नेमत का मिजाज है। जो रब को नहीं पहचानता वो रब की नेमत को नहीं पहचानता। और अफसोस उस वक्त होगा जब कोई आदमी मोमिन होकर रब को पहचानता हो लेकिन रब की नेमत को ना पहचानता हो, और उस काफिराना मिजाज की तरह आदमी यह बात कहे लयकूलन हादा ली, यह कहे ये मेरा है, मेरा हक बनता है, ये मैंने मेहनत की, मैंने कोशिश की, मैंने पाया। ये अल्लाह ताला ने कहा, ये उस काफिर का अंदाज है। बल्कि वो तो आगे बढ़कर अल्लाह ने कहा, वो आगे बढ़कर यहां तक कहता है वलइन रुजितु इला रब्बी इन्नली इंदहु लल हुस्ना, अब दुनिया में जिस तरह मुझे नवाजा है मेरे रब की तरफ जब लौट कर जाऊंगा आखिरत में भी मुझे बहुत कुछ मिलेगा। वो कुफरान नेमत के उस मुकाम पर होगा जहां पर रब के लिए एतराफ न करने के नतीजे में सारा क्रेडिट अपनी मेहनत को ही देता होगा। अल्लाह ताला ये बात बतलाता है, हुक्म देता है कि देखो अल्लाह के बंदो, बंदगी ये है कि तुम इस हकीकत को पहचानो तुम क्या थे और किसने तुम्हें बनाया है। आप अपने माजी को याद रखेंगे सबसे पहली बात यह होगी कि आप अल्लाह ताला के एक सच्चे और अच्छे बंदे बनेंगे, उसकी नेमतों का, उसके एहसान का, उसके करम का, उसकी नवाजिश का, उसकी देन का एतराफ करने वाले बंदे बनोगे अगर अपने माजी को याद रखोगे। आज आप देखें कितनी ऐसी नेमतें हैं कि जिन नेमतों को देखकर हमारी जबान से अल्हम्दुलिल्लाह निकलता होगा, और कितने ऐसे मौके हैं सामने वाला आपके अंदर पाई जाने वाली किसी अच्छाई, किसी खूबी, किसी माल, किसी मनसब, किसी मुकाम का हवाला देता है, हम फौरन गिनाने लगते हैं कि मैंने वो किया तो ये मिला, मैंने ऐसी तदबीर की तो इसमें कामयाबी मिली, सारा क्रेडिट अपनी तदबीर को देते हैं। रब की तकदीर, रब के फैसले का तज़किरा आखिर हमारी जबानों पर कब आएगा, कब हम अल्हम्दुलिल्लाह कहकर सारा क्रेडिट अल्लाह को देने वाले बनेंगे। कुरान मजीद की आयत सिखाती बतलाती है कि देखो फमन अल्लाहु अलैकुम, ये अल्लाह का एहसान है कि आज हिदायत याफ्ता हो तो अल्लाह ने दिया है, आज अल्लाह ताला ने हिदायत दी तो हिदायत याफ्ता हो,
आज अल्लाह ने माल और दौलत दिया तो तुम अल्लाह ताला की तरफ से मालदार हो, साहिब हैसियत हो, तुम्हारी शनाख्त है, तुम्हारी पहचान है, तुम्हारी एक हैसियत है, समाज में एक मुकाम है, समाज में एक एतबार तुम्हें मिला है। अपने माजी को ना भूलो जब तुम गुमनाम थे, कोई तुम्हें देखता नहीं था, कोई तुम्हें पूछता नहीं था, तुम्हें कोई अहमियत देता नहीं था। जिस हैसियत से भी तुम्हें अपने कुछ होने का एहसास होता है, याद करो उसी हैसियत से माजी में तुम कुछ नहीं थे, तुम कुछ नहीं थे। इस हकीकत को याद रखो। अल्लाह ने कहा हल अता अलल इंसानि हीनु मिनद दहरि लम यकुन शैअन मज़कूरा, क्या इंसान पर वो वक्त आया कि जब वो काबिले जिक्र चीज भी नहीं था। अपनी तखलीक से पहले इंसान क्या था? एक मादूम शै, मिट्टी था, और क्या था? इंसान बनाकर अल्लाह ने पैदा किया। आज तुम्हें ये सलाहियतें, ये कुव्वतें, ये महारतें, ये काबिलियतें अल्लाह ने दी तो तुम समझते हो बहुत कुछ हो। याद करो वो वक्त भी लम यकुन शैअन मज़कूरा, तुम कुछ नहीं थे, तुम कुछ नहीं थे। अल्लाह ने बनाया तो बने हो। इसलिए भाइयों अपने माजी को याद रखो कि इस माजी को याद रखने का सबसे पहला और बड़ा फायदा यह होगा कि रब के लिए हमेशा एतराफ का जज्बा अपनी जिंदगी में महसूस करोगे। और दूसरा बड़ा फायदा यह होगा कि जब आपको अपना माजी याद आएगा ना तो आप सामने वाले के साथ मुआमलात में खुद ब खुद सुधर जाएंगे। सामने वाले के साथ मामला करते हुए आप खुद ब खुद अपने आप को सुधरा हुआ, संभला हुआ महसूस करेंगे। याद रखो भाइयों इंसान का नफ्स बड़ा अय्यार है, बड़ा मक्कार है, बड़े गैर शोरी तौर पर वो अपने फितरों का शिकार करता है। और उनमें से एक ये भी कि आदमी को माजी भुलाकर अपने हाल में इतना मस्त और मगन कर देता है, अपने हाल की हुसूल याबी, अपने हाल की कामयाबी, प्रेजेंट कंडीशन में, प्रेजेंट सिचुएशन में जो कुछ उसे मयस्सर है उसका एक ऐसा नशा आदमी के दिमाग पर मुसल्लत होता है, आदमी की आंखों पे ऐसा पर्दा पड़ता है, वो सामने वाले में अपना माजी नहीं देख पाता है। वो नहीं देख पाता है कि आज मेरा सामने जिस आदमी खड़ा है कल मैं भी वहीं खड़ा था। इस हकीकत को वो भूल जाता है। और इस्लाम हम और आपको बताता है ये बहुत बड़ा धोखा है, ये बहुत बड़ा धोखा है जो हम अपने आप को देते हैं। देखें सही बुखारी और मुस्लिम के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल का एक वाकया बयान किया जो इसी सबक को याद दिलाता है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि बनी इसराइल में तीन आदमी थे, एक बरस का बीमार, बरस का शिकार बीमार, दूसरा आदमी गंजा, सर पे बाल नहीं, और तीसरा आदमी अंधा। इन तीनों को अल्लाह तबारक व तआला ने आजमाना चाहा तो अल्लाह तआला ने एक फरिश्ते को भेजा। उस फरिश्ते ने सबसे पहले बरस वाले बीमार के पास आकर पूछा कि भाई बता तेरी परेशानी क्या और तेरी बड़ी ख्वाहिश क्या है, इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है। उसने कहा कि मुझे सबसे बड़ी मेरे अंदर अगर कोई ख्वाहिश है तो वो यही है कि ये जो मेरे बरस का मर्ज है ये खत्म हो जाए और लोग जिसकी वजह से मुझसे नफरत करते हैं वो तकलीफ मुझसे दूर हो जाए, मैं ठीक हो जाऊं। फरिश्ते ने हाथ फेरा, फमसहा, फरिश्ते ने हाथ फेरा, उसको छुआ, उस आदमी की बीमारी फौरन ठीक हो गई, अल्लाह ने ठीक कर दिया उसको। फरिश्ते ने पूछा सबसे पसंदीदा माल तुम्हारे पास क्या है? उसने कहा मुझे ऊंट बहुत ज्यादा पसंद है। फरिश्ते ने उसको एक गाभन ऊंटनी लाकर दे दी और अल्लाह ताला की तरफ से यह दुआ दी कि अल्लाह ताला तेरे माल में खूब बरकत अता करे। फिर उसके बाद गंजे आदमी के पास आया, फरिश्ता गंजे के पास आया, पूछा तेरी बड़ी ख्वाहिश क्या है, जिंदगी में सबसे बड़ी ख्वाहिश तेरी क्या है? का एक ही ख्वाहिश है कि अच्छे बाल उगाएं सर पर और ये जो मेरी शक्ल बिगड़ी हुई है, जो मुझे देखकर लोग नापसंद करते हैं, मेरी ये हयात बदल जाए, मेरी शक्ल सूरत बदल जाए, मैं लोगों के नजदीक नापसंदीदा ना रहूं। फरिश्ते ने उसके साथ भी यही मामला किया, हाथ फेरा, इसे पूछा कि तेरे पास सबसे ज्यादा पसंदीदा जानवर क्या है? उसने कहा मुझे गाय सबसे ज्यादा पसंद है। फरिश्ते ने एक गाय लाई, उसे दे दी। रावी कहते हैं इन दोनों में से एक ने ऊंट का और दूसरे ने गाय का मुतालबा किया था, किसने किसका किया बहरहाल दोनों ने दोनों चीजों का मुतालबा किया। फरिश्ते ने उसे गाय दी और दुआ दी और दुआ देकर आया अंधे के पास। अंधे से पूछा तेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? उसने कहा मैं चाहता हूं मुझे आंखें मिल जाएं, मैं दुनिया को अपनी आंखों से देख सकूं। फरिश्ते ने उस पर भी आंखें फेरी, अल्लाह ताला ने उसे बिनाई अता फरमा दी। और जैसे ही वो देखने वाला हुआ फरिश्ते ने उसे पूछा कौन सा माल तुझे पसंद है? उसने कहा मुझे बकरियां बहुत ज्यादा पसंद हैं। फरिश्ते ने उसे बकरी लाकर दी और उसके हक में भी बरकत की दुआ दी और चला गया।
ایک وقت گزرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اونٹ والے کے پاس ایک وادی بھر اونٹ ہو گئے، گائے والے کے پاس ایک وادی بھر گائے، اور بکری والے کے پاس بکریاں ہی بکریاں، بکریوں کا ریوڑ وادی بھر ہو گیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے فرشتے کو دوبارہ بھیجا، وہی فرشتہ گنج برس کے بیمار آدمی کے پاس برس کا بیمار بن کر آیا، آ کر کہنے لگا کہ اللہ کے بندے مسافر ہوں، بیمار ہوں، گھر تک پہنچنے کے لیے میرے پاس سواری بھی نہیں ہے، کیا ہی اچھا ہوگا کہ تم مجھے اپنے اونٹنیوں میں سے کوئی ایک اونٹنی دے دو تاکہ میں اس پہ سوار ہو کر اپنی منزل تک پہنچ سکوں۔ اس آدمی نے ایک بات کہی، کہا الحقوق کثیرہ، الحقوق کثیرہ، کہا کہ جاؤ جاؤ اپنے راستے لو، مجھ پہ بڑی ذمہ داریاں ہیں، کس کس کو آخر دیتا رہوں گا، کتنے لوگوں کو دیتا رہوں گا، الحقوق کثیرہ، بڑے حقوق ہیں، بہت سارے حقوق مجھ پر ہیں، دینے سے انکار کر دیا۔ فرشتے نے اسے یاد دلایا، کیا ایسی بات نہیں ہے کہ کبھی تم بھی میری طرح پریشان تھے، فقیر تھے، مسکین تھے، اللہ نے تم پر احسان کیا تو یہ سب کچھ تمہیں ملا ہے؟ اس آدمی نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں، جھٹلا دیا اپنے ماضی کو، جھٹلا دیا اپنے ماضی کو، کہنے لگا ایسی کوئی بات نہیں، یہ تو نسل در نسل آبا و اجداد سے ملی ہوئی وراثت ہے، یہ ہمارے آبا و اجداد کا چھوڑا ہوا مال ہے۔ فرشتے نے کہا اگر تو یہ کہہ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ تجھے ویسا ہی بنا دے جیسا تو پہلے تھا۔ دوسرے کے پاس آیا، گنجے آدمی کے پاس بھی، اس نے بھی اعتراف کرنے سے انکار کر دیا، وہی بات دہرائی۔ فرشتے نے اس کے حق میں بھی کہا اللہ تعالیٰ اگر تو جھوٹا ہے تو تجھے ویسا ہی بنا دے جیسے تو پہلے تھا۔ اور اس کے بعد اندھے کے پاس آیا، آ کر اندھے سے بھی یہی بات کہی، کہا کہ مسافروں دور تک پہنچنا ہے، سواری نہیں ہے، تم اپنا جانور اور اپنی بکریوں میں سے کوئی بکری دے دو، میرا اپنا سہارا ہو جائے گا، غذا اس کا دودھ وغیرہ پی لوں گا۔ اس اللہ کے بندے اندھے آدمی نے کہا کہ اللہ کے بندے کبھی تیری طرح میں بھی پریشان رہا کرتا تھا، اللہ نے مجھے شفا دی، بینائی دی، اور اللہ نے یہ ساری دولت عطا کی، آج اگر تو اس مال میں سے کوئی حصہ لینا چاہے، جتنا لینا چاہے لے لے، آج میں تیرے اور مال کے درمیان رکاوٹ نہیں بنوں گا، لے جا جتنا اس میں سے لے جانا چاہتا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ فرشتے نے کہا کہ اللہ کے بندے یہ تمہارا امتحان تھا، تیرے اپنے دو ساتھیوں نے انکار کر دیا، اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوا اور اللہ نے ان سے وہ سب کچھ چھین لیا جو اللہ نے ان کو دیا تھا، اور تو نے اپنے ماضی اپنی یاد رکھی، تو نے پہچانا اللہ کی نعمت کو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ سے راضی ہوا، تو اپنا مال اپنے پاس رکھ، تیرے مال کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سبحان اللہ، صحیح بخاری و مسلم کی یہ روایت ہے، یہ واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا۔ میرے بھائیو، اس واقعے کا سیدھا سبق یہ ہے کہ ایک برس کا بیمار، دوسرا گنجا، تیسرا اندھا، تینوں کو اللہ تعالیٰ نے حالات بدل کر بہت اچھی زندگی عطا کی، اور اگلی زندگی میں ان کا ماضی، ان کا پاس ان کی نگاہوں کے سامنے آ کر کھڑا ہوا، آدمی پہچاننے کے لیے تیار نہیں۔ جنہوں نے نہیں پہچانا اللہ نے ان کی ساری نعمتیں چھین لی، اور جس بندے نے پہچانا اللہ اس سے راضی بھی ہوا، اور اس کا مال و دولت اللہ نے اس کے سامنے باقی بھی رکھا۔ آج آپ بتاؤ ہم میں سے کتنے ہیں جو یہ کہنے کے لیے تیار ہیں کہ میں ایک گمنام خاندان سے تھا، اللہ نے مجھے علم کی وجہ سے، فلا کی وجہ سے اللہ نے مقام دیا۔ کتنے ہیں جو کہہ سکیں ہمارے آبا و اجداد مزدوری کیا کرتے تھے، اللہ نے دی تو آج میں مالدار ہوں، ایک کمپنی کا مالک ہوں، اللہ تعالیٰ میرے سامنے دیتا۔ کتنے ایسے ہیں جو کہہ سکیں کہ ہم غلط تھے، گناہوں میں جیتے تھے، اللہ نے توفیق دی تو ہم پلٹ کر آئے ہیں۔ میرے بھائیوں، اسلامی شریعت کی اس حقیقت کو یاد رکھو تو یقین مانو میری اور آپ کی آزمائش صبح و شام ہوتی ہے۔ ہمارا اور آپ کا ماضی ہماری اور آپ کی نگاہوں میں، ہمارے آس پاس کے لوگوں میں نظر آتا ہے۔ کل ہم ان پڑھ تھے، آج ہمارے سامنے کوئی ان پڑھ کھڑا ہے۔ کل ہم ضرورت مند تھے، آج ہمارے سامنے کوئی ضرورت مند کھڑا ہے۔ کل ہم پریشان تھے، آج ہمارے سامنے کوئی ضرورت مند کھڑا ہے۔ اپنے ماضی کو یاد رکھو، کبھی اپنے ماضی کو نہ بھولو میرے بھائی۔ سامنے والوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے یاد رکھو کہ یہ بھی اسی مقام پہ تھے ہیں جہاں کبھی میں کھڑا تھا۔ اور اگر یہ یاد رکھ کر معاملہ کرو گے، اللہ کی بندگی بھی ہوگی، بندوں کے ساتھ معاملات بھی تمہارے اچھے ہوں گے۔ یقین مانو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو ان کی جگہ پہ رکھ کر معاملہ کرنا چاہیے۔ سامنے کوئی بھی آئے، دوستی ہو کہ دشمنی ہو، مفاد ہو کہ نقصان ہو، معاملہ اپنا ہو کہ پرایا ہو،
جب معاملہ کرو اپنے آپ کو سامنے والے کی جگہ پہ رکھو اور اس کے بعد اس کے ساتھ اپنے لیے جو معاملہ پسند کرتے ہو وہی معاملہ اس کے ساتھ کرو. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت ہے, وہ اپنا ایک واقعہ سناتے ہیں, کہتے ہیں ہم ایک سفر میں اللہ کے نبی کے ساتھ تھے, ایک جگہ اللہ کے نبی نے پڑاؤ ڈالا, پڑاؤ ڈالنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کوئی اپنے خیمے درست کرنے میں لگا ہے, کوئی اپنے جانوروں کو چارہ دے رہا ہے کہ اچانک اعلان ہوا کہ نماز کے لیے اکٹھا ہو جاؤ. سارے صحابہ اکٹھا ہوئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کھڑے ہو کر خطبہ دیا, اس موقع پہ صحابہ کو کچھ نصیحت فرمائی اور وہ نصیحت یہ تھی, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت کے ساتھ اللہ کا یہ فیصلہ ہے کہ اس کے ابتدائی حصے کو اللہ تعالیٰ عافیت میں رکھے گا, اس امت کے جو پہلے لوگ ہوں گے ان کو اللہ عافیت میں رکھے گا, اور اس امت کے بعد کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ فتنوں میں مبتلا کرے گا, اس امت کے بعد کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ فتنوں میں مبتلا کرے گا. اور یہ فتنے کیسے ہوں گے؟ ہر آنے والا بعد میں آنے والا فتنہ پہلے والے فتنے کو چھوٹا بتائے گا, جبکہ آدمی جب فتنے کا سامنا کرے گا ہر فتنہ اتنا خطرناک ہوگا کہ ایمان والا کہے گا ہادی ہی مہلکتی, یہ فتنہ مجھے برباد کر دے گا, یہ فتنہ میرا ایمان مجھ سے چھین لے گا, یہ ایمان مجھے ہلاک, یہ فتنہ مجھے ہلاک کر دے گا, یہ کہے گا. لیکن جب وہ فتنہ گزر جائے گا, عافیت میں رہے گا, نیا فتنہ سامنے آئے گا تو نیا فتنہ اور خطرناک ہوگا, وہ کہے گا پہلا فتنہ تو اس سے ہلکا تھا, یہ اور خطرناک ہے. یہی کیفیت ہوگی کہ صبح و شام ایمان کو برباد کرنے والے فتنے آدمی کے دروازے پہ دستک دے گی. نبی علیہ السلام نے اس کا تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا کہ اب تم میں سے جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے, یہ جو فتنوں کا دور ہے, فتنوں کے دور میں اگر اپنے آپ کو اپنے ایمان کو بچانا ہے تو کیا کرنا پڑے گا؟ دو بڑی بنیادی باتیں اللہ کے نبی نے کہی. پہلی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, کہا کہ موت آئے تو اس حالت میں کہ تمہارا آخرت پر ایمان مضبوط ہونا چاہیے, آخرت پر ایمان متزلزل نہ ہو, ان فتنوں میں مبتلا ہو اگر آخرت کے حوالے سے غیر یقینی کا شکار نہ ہو, آخرت پر ایمان تمہارا مضبوط ہونا چاہیے. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے فرمائی, وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يُؤْتَى إِلَيْهِ, آدمی کو لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرنا چاہیے جو وہ پسند کرتا ہے کہ اس کے ساتھ خود کیا جائے. سبحان اللہ. آپ اس حدیث کی گہرائی کو ناپ کر دیکھیں, سوچ کر دیکھیں, ذرا اس پر اپنے آپ کو روک کر دیکھیں, غور کر کے دیکھیں, فتنوں کے اس دور میں جہاں ایمان ہر پل خطرے میں لگا ہوا ہو, خطرہ منڈلا رہا ہو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن تعلیمات کی پابندی سے ایمان کی سلامتی, جہنم سے نجات, جنت میں داخلے کی ضمانت عطا فرمائی, ان میں سے ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے وہ معاملہ کرو جو معاملہ تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. میرے بھائیو, آج ہماری اور آپ کی زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ہم سامنے والے کی جگہ اپنے آپ کو رکھ کر معاملہ کبھی نہیں کرتے ہیں, جبکہ اسلام ہم اور آپ کو بتاتا ہے کہ یہی ایمان کا بڑا اہم حصہ ہے, ایمان کا بڑا اہم باب ہے کہ معاملہ سامنے والے کے ساتھ اس جذبے کے ساتھ, اس احساس کے ساتھ, اس شعور کے ساتھ کرو کہ سامنے والا دراصل میں ہی ہوں, دراصل میں ہی ہوں, اس بات کا احساس رکھو. اور اسلام تو ہم اور آپ کو یہ بتاتا ہے, مومن مومن کا بھائی ہے, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ سامنے والے کے سلسلے میں ہمیں اتنا ہی خیرخواہ ہونا چاہیے جس قدر ہم اپنے سگے بھائی کے لیے ہم خیرخواہی کا مظاہرہ کرتے ہیں. میرے بھائیوں, جو بات میں آپ کو آج یاد دلانا چاہتا تھا وہ ایک بہت چھوٹی سی بات ہے. وہ کیا ہے؟ زندگی دیکھو بدلتے رہنے والے حالات کا نام ہے. دنیا میں اکثریت ایسے ہی لوگوں کی ہے جن کی زندگی ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہی. یہاں لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بدلتے رہنے کا ایک نظم کیا ہے, وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. یہ زندگی کے ماہ و سال, یہ زندگی کے حوادث, یہ زندگی کے واقعات اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتے جاتے ہیں اور یہ لوگوں کو بدلتے بھی رہتے ہیں, یہ لوگوں کو بدلتے رہتے ہیں, بدلتے حالات میں یا بدلے ہوئے حالات میں اپنے ماضی کو یاد رکھ کر جینے والا اللہ کا سچا بندہ بھی بنتا ہے اور بندوں کے حق میں اچھا بندہ بھی بنتا ہے.
اور جو اپنے ماضی کو بھول جاتا ہے وہ بندوں کے مقابلے میں بھی سرکش ہے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی سرکشی کا مظاہرہ کرتا ہے، وہ نہ اللہ تعالیٰ کا اعتراف کرتا ہے نہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کا اعتراف کرتا ہے۔ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنے ماضی کو یاد رکھ کر سامنے والوں کے ساتھ برتاؤ کریں، ہر خیر میں آگے بڑھیں، ہر شر سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، تمام سامعین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ اسباب مہیا فرمائے، جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو لوگ وفات پا گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بیماری کے پھیلتے نئے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے خاندان قبیلے کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرمائے، گناہوں کی سزا اس عذاب کی شکل میں یا اس سزا کی شکل میں ہمیں نہ دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم و کرم فرمائے، دنیا والوں پہ رحم و کرم فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کے کاروبار، ہمارے آپ کے جان و مال، ہمارے اور آپ کے رشتہ دار، ہمارا اور آپ کا گھر بار، اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔